समोसा चाट मैं बना रही हूँ, जिसके लिए मैं समोसा के लिए डो तैयार कर लूँगी। मैं 3 टेबल स्पून मैदा ले रही हूँ। टू टेबल स्पून इस पे मैं घी डालूंगी। वन 4 टेबल स्पून नमक, थोड़ा सा अजवाइन प्रेस करके डालेंगे। इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे। अच्छी तरह मिक्स हो गया। अब मैं इसमें पानी डाल कर इसका डो तैयार करूँगी। पानी थोड़ा थोड़ा ही डालें। डो तैयार हो चुका है। अब मैं इसे ढक कर रख दूँगी 15 मिनट के लिए। चने को हम उबाल देंगे। पहले इसको मैंने सोक करके रखा हुआ था 8 घंटे के लिए। अब मैं इसे कुकर में डाल रही हूँ। इसमें पानी डाल देंगे। 1/4 टेबल स्पून, हाफ टेबल स्पून नमक डालूंगी और 5 सीटी लगाऊंगी। 2 सीटी हाई फ्लेम पे, 3 सीटी लो फ्लेम पे। ये मैंने पैन चढ़ाया हुआ है। मैं इसमें थोड़ा तेल डाल दी हूँ। तेल को थोड़ा गरम कर लेंगे। इसमें मूंगफली डालूंगी। इसको रोस्ट कर लेना है। रोस्ट हो चुका है। मैंने निकाल दिया इसे। निकाल दिया है। इसमें मैं तेल में थोड़ा जीरा डाल दी हूँ। हरी मिर्ची, वन 4 टेबल स्पून हल्दी, हाफ टेबल स्पून कोरिएंडर पाउडर। मिक्स कर लेंगे इसे। वन 4 टेबल स्पून रेड चिली पाउडर, थोड़ा हींग, जिंजर गार्लिक पाउडर 1/4 टेबल स्पून, सबको अच्छे से मिक्स कर लेंगे। बॉइल पोटैटो में डाल दी हूँ। इसे हाथ से ऐसे प्रेस करके डालें। पूरा इसे मैश नहीं करना। आलू को मसाले के साथ अच्छे से मिक्स कर लिया मैंने। अब इसमें हाफ टेबल स्पून नमक डाली हूँ। इसे भी मिक्स कर लूँगी। धनिया पत्ता थोड़ा, मूंगफली जो मैंने रोस्ट किया था इसे भी मिक्स कर लूँगी। स्टफिंग तैयार हो चुका है समोसे के लिए। अब इसे मैं निकाल लूँगी।
छोला में तड़का लगाएंगे, जिसके लिए मैं तेल डाल रही हूँ उसमें। टू टेबल स्पून तेल डाला मैंने, 1 टेबल स्पून जीरा, तेज पत्ता, हरी मिर्ची, प्याज फ्राई कर लेंगे थोड़ा। फ्राई हो चुका है, हम इसमें टमाटर डालेंगे, एक टमाटर डालेंगे, वन फोर्थ टेबल स्पून हल्दी, 1/2 टेबल स्पून कोरिएंडर पाउडर, सबको अच्छे से मिक्स कर लेंगे। जिंजर गार्लिक पेस्ट डाला है मैंने, रेड चिली पाउडर, थोड़ा सा नमक, आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग डाल सकते हैं, क्योंकि हमने छोले में भी डाला हुआ है नमक। तो अच्छे से मिक्स कर लेंगे, मसाला फ्राई हो जाए अच्छे से। मसाला फ्राई होने देंगे, इसे ढक कर रख देंगे, 2 मिनट 3 मिनट के लिए फ्राई होगा। अब मैं समोसा तैयार कर लूँगी। डो बहुत अच्छा सॉफ्ट हो चुका है। ये पेड़े मैंने तैयार कर लिए हैं, अब इसे बेलूँगी। इसे ओवल शेप का बनाएंगे, राउंड शेप इसे नहीं देना है। मैं इसे बीच में से काट लूँगी। इसको ऐसे मोड़ दें, दो साइड से पकड़ कर इसमें थोड़ा पानी लगा देना है और इसे चिपका देंगे। इसे ऐसे मोड़ना है इसे। अब इसमें स्टफिंग डालूंगी मैं। इसके बाद ऊपर भी थोड़ा पानी लगा के मैं चिपका दूंगी। ये मैंने तैयार कर लिया है। अब दूसरा भी ऐसे ही तैयार कर लूंगी। देख सकते हैं आप कैसे मैं बना रही हूँ। इसमें भी मैं स्टफिंग डालूंगी। मैंने 4 समोसे तैयार किए हैं। अब मैं इसे फ्राई कर दूंगी। मीडियम फ्लेम पे ही इसे फ्राई करें।
तरफ से हो गया है, मैं इसे पलटूंगी अब। दूसरी तरफ से हो चुका है, अब इसे मैं निकाल लूंगी। छोला भी तैयार है, छोला को मसाले में डाल देंगे, इसे मिक्स करेंगे अच्छे से। ये बहुत थिक है अभी थोड़ा, इसको मिक्स करने के बाद मैं इसमें थोड़ा पानी डालूंगी। मैंने 1 कप पानी डाला है, पानी डालकर अच्छे से मिक्स कर लेंगे और बॉयल होने देंगे इसे। और मैं इसको ढककर बॉयल होने दूंगी। छोला तैयार है, समोसा भी मैंने सब तैयार कर दिया है। अब मैं चाट बनाऊंगी, इसके लिए सारे सामान मैंने एक जगह रखा हुआ है। समोसा को पहले मैं तोड़ लूँगी, अब मैं छोला डालूंगी इस पे। चाट मसाला, ब्लैक सॉल्ट, काला नमक, आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग डाल सकते हैं। जीरा का भुना पाउडर, सेव भुजिया, दही, प्याज बारीक कटा हुआ, धनिया पत्ता, चटनी, आप मीठी तीखी जैसे आपको टेस्ट पसंद हो वैसे डाल सकते हैं। तो तैयार है गर्मा गर्म समोसा चाट। चैनल को लाइक सब्सक्राइब शेयर ज़रूर करें।